हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। हाँ, सब लोग कहते हैं जी। मैं इस समय ऑफिस में हूँ और एक ऑफिस में नसीम भाई जी राइड कर रहे हैं, दिखाता हूँ आपको मैं। ये जनाब फ्लैग जो है वो बनवाए हैं कुछ। अदनान भाई, ऊपर सही लगेगा कि नीचे बताओ? मुझे तो लगता है यार नीचे वाली जगह ज़्यादा बेहतर लगेगी। पहले चेक कर लेते हैं। चेक कर लेते हैं थोड़ा मजा है। ये जी अदनान भाई, ये नसीम भाई और ये शबीर भाई। ऑफिस में इस तरह की चीज़ें जो है ना खूबसूरती के लिए ऐड करते रहते हैं हम लोग। और ये देखिए जी, अब इसमें से क्या निकलेगा। फ्लैग इसमें है, वाह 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 वाह, ज़बरदस्त हो गया। नीचे वो पे गिर गया इसका। ये ऊपर लगेगा पहले अदनान भाई मेरे ख्याल से ना। पहले फ्लैग डालेंगे तो फिर ये ऊपर लगना है। ये रहे तो फड़ो। खोलो जरा बॉस। मैंने दे दो। मैं नाल आईफोन भी फड़ेगा यार। ज़बरदस्त है यार, ये देखें कितना खूबसूरत है। वाह। नहीं, बहुत से वो पाइप में डालना पड़ेगा ना। अच्छा अच्छा। शबीर भाई, मैसेज आया आपको? नहीं, 14 अगस्त वाले दिन ना, 14 अगस्त वाले दिन एक मोटरसाइकिल पे PW का झंडा लगाएंगे, एक में लगाएंगे। अभी भी इधर 2 झंडे खड़े कर दे, वीडियो बनाते हैं PW की। झंडा लगा के भाईजान वन व्हीलिंग करनी है दरमेन पे। समर भाई, आपने करनी है वन व्हीलिंग। अब आपके अल्फाज कैमरे में रिकॉर्ड हैं। ज़बरदस्त है माशाल्लाह यार। अच्छा, ठीक हो गया, ज़बरदस्त है। इसको आपने लटकाना। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। और ये इसके बाद ये झंडा लगने के बाद भी ये किसी इसमें नहीं, इसके अंदर ही इधर कोई क्लिप होना चाहिए बहुत, मेरे ख्याल से, जो उसको पकड़े। वो देखें, वो ऐसे सही लग रहा है। लग गया नहीं, थोड़ा खींचना नहीं है, खींचना नहीं है, ऐसे हो जाए। ये है दूसरा आपका पेपर। ये फोल्डिंग में होता है, ये खुलेगा नहीं है। हाँ, ये जैसे पूरे फोल्डिंग होता है ऐसे।
लो जी, दो में सेट हो गए ना। अच्छा जी, हमारा ऑफिस जो है ना वो मैं बता रहा हूँ PW यानी कि प्रॉपर्टी वर्थ के नाम से सेंटर पार्क में है। और ऊपर भी एक हमारा एग्जेक्टिव ऑफिस है। ज़रा यही सोच रहे हैं कि इसको नीचे रखना है कि ऊपर रखना है, ये डिसाइड करते हैं। वाली को बहुत बहुत अच्छे लगे। नसीम भाई, ये टाइम के साथ साथ खुद ही सीधा हो जाएगा, ऑटोमेटिकली सीधा हो जाएगा। जैसे भार पड़ेगा ना इस पर। हाँ नहीं, वो नीचे से कर रहे हैं ना, माशाल्लाह जी। नसीम भाई, अब ये देखें ऊपर वाली जगह पे ये सारा कवर हो जाए ना, बैक साइड आपकी ऊपर से गायब हो जाएगी। ये पीछे बिल्कुल प्लेन है, क्या कहते हैं? दो दिन इतने रख रहे हैं ना, इस तरह ये गिर जाएगा। यार इधर इसका वो हो ना पेज कोई हाँ, तो ये निकले हाँ इनका कोई ना कोई मकसद होगा। ये उसके साथ ऐसे यार तो कोई पेंसिल फंसा लो। आगे दो बने इसलिए होगा तब निकले हुए ना। नहीं तो कोई पेंसिल फंसा लो। नहीं, ये इसका नहीं इतना उसका वो सुराग नहीं है। ये यार वो ये उसने वैसे नहीं इसमें लगा दिया, ये करे ना ये वाला लगे ये साथ साथ वो। ये दूसरा किधर है? इधर रखने के ऊपर रखने दूसरा इस तरफ आ जाएगा। मैं यहाँ से बाहर से बहुत ऊपर ऑलरेडी बैक साइड पे इतनी डेकोरेशन है, ये वो जो आपका बोर्ड है ना वो भी गायब हो जाएगा, डेकोरेशन भी गायब हो जाएगी। ये प्लेन है, नीचे प्लेन है, मैं उनको ये कह रहा हूँ। वॉशरूम के पास बेवजह ना करें वॉशरूम के साथ नहीं यार, नहीं यार, अच्छा जिन्हें भी निकलना ना उन्हें हाथ साफ करने ने बहुत। ये इधर रखें, अंदर ये इधर रखें, पीछे रख दो ये दोनों खिड़कियों के एंड एंड पे ना ये आ जाए। या पे पर उधर रख लो, ये इधर रख लो। PW खिड़की ऐसी बनी है जहाँ इसकी सेटिंग ऐसी कर दें कि पीछे PW का लोगो है, तो सब मिल जब आप बैठेंगे लगेगा एग्जैक्टली बढ़ता है। फिर डीले तो ऊपर खुद आएंगे आपके चलो गए और असूली तौर पे ना ऐसे अच्छा लगता टेबल है। नहीं है। हाँ, हाँ जी आप वो दरमियान में। करते हैं इधर फिर ये सिटिंग नहीं बैठेगी। इस ऊपर ऊपर रख के चेक कर लेंगे। अच्छा इसको उन्होंने लगा दिया और अब तस्वीरें वगैरह ले रहे हैं। बस ये है कि दिखाने का मकसद ये है कि ऑफिस में थोड़ी बहुत हम लोग चेंजिंग करते रहते हैं, चीज़ें बेहतर से बेहतर करते रहते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला बुरी नज़र से बचाए। जितने भी लोग यहाँ पे हैं उन सब के साथ माशाल्लाह भाइयों वाला ताल्लुक़ है, हर बंदा एक दूसरे का एहसास करता है, मिल मिला के हम सब जो है ना हम सिस्टम को चला रहे हैं। तो आपने ये बताना कि ये वीडियो कैसी लगी और अपना फीडबैक मुझे लाजमी दीजिएगा, बताइएगा। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होती है एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।